हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जानेंगे कि 2 डिजिट के नंबर को 99 से कैसे मल्टीप्लाई करा जा सकता है। तो चलिए चलते हैं। अगर यहाँ पे 24 दे रखा है तो हम 24 को एक नंबर कम कर देंगे तो 23 हो जाएगा। और इसी के बाद हम 99 से 23 को माइनस कर देंगे। जैसे 9 में से 3 जाएंगे तो कितने बचेंगे 6 और 9 में से 2 जाएंगे 7। इसी तरीके से 78 को हम लिख देंगे 77 वन नंबर माइनस करके। और फिर 99 से इसको भी माइनस कर देंगे तो हमारे पास 9 में से 7 जाएंगे 2 और 22 आएगा। लास्ट वाला क्वेश्चन आप जरूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में लिख के आंसर सेंड करिएगा।